नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल योग गुरु प्रवीण खड़क में हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। आज हम दोस्तों आपको बताने जा रहे हैं भ्रमरा मुद्रा के बारे में। यह मुद्रा हमें 1 से 10 मिनट तक करनी चाहिए, जो हमारे फेफड़े और बड़ी आंत के स्वास्थ्य में सुधार करता है और प्रतिरक्षा प्रणाली में संतुलन का भाव प्रकट करता है। विशेष रूप से प्रतिरक्षा अति प्रक्रिया के मामलों में भोजन और खुराक के प्रति एलर्जी को कम करता है। खांसी, विशेष रूप से खांसी और चिढ़ फेफड़ों को शांत रखता है। इस भ्रमरा मुद्रा की विशेष लाभ, ये हमें एलर्जी से बचाता है। धन्यवाद दोस्तों।